आपकी कफ सिरप में मिला हो सकता है ब्रेक ऑयल। जी हाँ, आम सी दिखने वाली कफ सिरप की बोतल जो बनी तो खांसी से आराम दिलाने के लिए थी, हाल ही में इसने राजस्थान और एमपी के 11 बच्चों की जान ले ली, जिसके बाद इस सैंपल्स को लैब में भेज दिया गया है और कोल्ड ड्रिफ्ट नाम की इस कफ सिरप की सेल पर बैन लग गया है। लेकिन दोस्तों, ये कोई इकलौता मौका नहीं है जब खांसी की ये दवाई खासकर बच्चों के लिए जानलेवा बन गई हो। 2022 में भी इसी तरह गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत को इंपोर्टेड इंडियन कफ सिरप से जोड़कर देखा गया था। अब होता क्या है कि इन कफ सिरप्स में ग्लिसरीन या फिर प्रोपेलाइन ग्लाइकोल इस्तेमाल होता है एज ए सॉल्वेंट, ताकि सिरप स्मूथ रहे और इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो सके। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि फार्मा ग्रेड ग्लिसरीन और प्रोपेलाइन ग्लाइकोल दोनों ही महंगे पड़ते हैं। तो कुछ चिंदी मैन्युफैक्चरर्स क्या करते हैं कि इंडस्ट्रियल ग्रेड सॉल्वेंट ले लेते हैं, जो सस्ता तो पड़ता है लेकिन उसमें मिलावट होती है और प्रेजेंट होता है इथाइलिन ग्लाइकोल या फिर डाई इथाइलिन ग्लाइकोल, और यही ब्रेक ऑयल के मेजर कंपोनेंट्स होते हैं। प्रोपेलाइन ग्लाइकोल से इतर ये केमिकल्स ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सेफ नहीं होते और खासकर बच्चों में किडनी फेलियर, लिवर डैमेज और सीजर्स जैसी कई प्रॉब्लम्स पैदा कर सकते हैं और इसके कंजम्पशन से कई बच्चों की मौत भी हो जाती है। यूएन के एक एस्टिमेट के मुताबिक इन कफ सिरप्स ने दुनिया भर में 300 बच्चों की जान ले ली है और ये 42 बिलियन यूएस डॉलर्स की इंडियन फार्मा इंडस्ट्री के लिए किसी काले धब्बे से कम नहीं। यही देखते हुए यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने सभी स्टेट्स को एक एडवाइजरी जारी की है कि खांसी और कोल्ड की मेडिसिन 2 साल से छोटे बच्चों को अब से प्रिस्क्राइब न की जाए। दोस्तों, ये मिलावटी कफ सिरप्स हमारे बच्चों की जान की दुश्मन है, इसीलिए अगली बार बच्चा खांसी करे तो उसे इन सिरप्स का चम्मच देने से पहले एक बार जरूर सोचें। और ऐसी सभी इंसाइटफुल अपडेट्स के लिए देखते रहें द म्यूट इंडियन।